The proud rose and the saintly cactus. It was a beautiful spring day. बहुत सुंदर स्प्रिंग का दिन था. A proud red rose blossomed in a garden. रेड रोज खिला हुआ था गार्डन में. Everyone who saw it admired its beauty, fragrance and softness. जो भी उसको देखता वो एडमायर करता, उसकी तारीफ करता, उसकी ब्यूटी की, फ्रेगरेंस, उसकी खुशबू की एंड सॉफ्टनेस की. राइट नेक्स्ट टू द रोज वॉज अ कैक्टस दैट डिड नॉट लुक एज गुड एज द रोज. रोज के बिल्कुल राइट में कैक्टस था. ये देखो पिक्चर में रोज के बिल्कुल राइट में कैक्टस था. दैट डिड नॉट लुक एज गुड एज द रोज, जो रोज की तरह उतना अच्छा नहीं दिखता था. एंड ऑल्सो हैड मैनी थॉर्न, और उसमें बहुत सारे कांटे लगे थे कैक्टस में. थॉर्न मतलब कांटे. नो वन डेयर टू टच द कैक्टस, कोई डेयर नहीं करता था, साहस नहीं करता था कैक्टस को टच करने का. द रोज स्टार्टेड मेकिंग फन ऑफ द कैक्टस. रोज जो है उसका कैक्टस का मजाक उड़ाता था. यू आर सो अगली, आप बहुत अगली हो, रोज बोलता था कैक्टस को. योर थॉर्न हर्ट अदर, आपके कांटे चुभते हैं दूसरों को. आरंट यू असेम्ड ऑफ योर सेल्फ, आपको शर्म नहीं आती है, आपके कांटे चुभते हैं दूसरों को. वो ऐसा बोलता था. द सनफ्लावर हर्ड दिस एंड सेड, वहीं पे पास में एक सनफ्लावर खड़ा था. जिसने ये सुना तो वो रोज को बोलता है, यू शुड नॉट बी सो रूड डियर रोज. डियर रोज, आपको इतना रूड नहीं होना चाहिए. द रोज वॉज टू प्राउड टू केयर एंड सेड, मतलब रोज बहुत लापरवाह था, बहुत ज़्यादा उसको घमंड हो गया था. एंड सेड, बोलता है, वाई शुडंट आई, क्यों नहीं करना चाहिए मुझे. आफ्टर ऑल दिस कैक्टस इज सच ए यूजलेस प्लांट. आफ्टर ऑल ये कैक्टस बहुत ही बेकार प्लांट है, कोई काम धाम का नहीं है ये कैक्टस. द कैक्टस डिड नॉट अपसेट, कैक्टस दुखी नहीं हुआ. अपसेट मीन्स दुखी. एंड सेड, और बोलता है, गॉड डिड नॉट क्रिएट एनी फॉर्म ऑफ लाइफ विदाउट अ पर्पस. कैक्टस ने ये बोला, गॉड, भगवान ने कोई भी लाइफ को ऐसा नहीं बनाया है बिना पर्पस के. गॉड ने सारी लाइफ, जो भी लाइफ बनाई है, हर किसी का कोई ना कोई पर्पस है. सून इट वॉज समर, समर आ गया था जल्दी. इट बिकेम वेरी हॉट एंड द रोज स्टार्टेड टू विल्ट, बहुत गर्मी होने लग गई थी. एंड द रोज स्टार्टेड टू विल्ट, रोज जो फ्लावर है, रोज प्लांट है, वो विल्ट होने लग गया था, मुरझाने लग गया था, सूखने लग गया था. इट बिकेम टू वीक टू इंसल्ट द कैक्टस, और वो इतना वीक हो गया था कि वो कैक्टस की इंसल्ट भी नहीं कर पा रहा था. विच ऑन द अदर हैंड लुक्ड हेल्दी एज यूजुअल, जो दूसरी तरफ कैक्टस दूसरी तरफ कैसा दिख रहा था, हेल्दी दिख रहा था. One day the rose saw that the birds and bee would come to the cactus, suck water out of it and leave. एक दिन रोज देखता है कि बर्ड्स और बी कैक्टस के पास आते हैं, पानी को पीते हैं, सक करते हैं और चले जाते हैं. द रोज फेल्ट असेम, अब रोज शर्मिंदा था जो उसने कैक्टस के लिए कहा था. राइट, इट हैड लर्नड इट लेसन, रोज को अपनी गलती की समझ आ गई थी, उसको पता चल गया था वो क्या गलत बोल रहा था. इवन दो द कैक्टस वॉज नॉट ब्यूटिफुल, माना कि कैक्टस ब्यूटिफुल नहीं था. इट सर्व्ड एन इम्पॉर्टेंट फंक्शन इन द प्लांट वर्ल्ड, फिर भी वो बहुत इम्पॉर्टेंट फंक्शन कर रहा था. क्या कर रहा था प्लांट वर्ल्ड में? बाय प्रोवाइडिंग वाटर टू बर्ड्स एंड बी इन द हॉट स्क्रॉचिंग समर, पानी पिला के बर्ड्स और बी को हॉट और स्क्रॉचिंग समर, मतलब झुलसी जलती गर्मी होती है ना, बहुत जला देने वाली गर्मी, मतलब बहुत झुलसती गर्मी,
तो उस झुलसती गर्मी में बर्ड्स और बी को पानी पिला के एक इम्पोर्टेंट काम कर रहा था, बहुत काम, एक अच्छा काम कर रहा था कैक्टस। The sunflower raised its yellow head and said, "Yes, you can also drink from the cactus. The sparrow can bring water to you if you ask the cactus for help." सनफ्लावर अपना येलो हैट को रेस करता है, उठाता है और रोज से कहता है, यस, आप भी पानी पी सकते हो, यू कैन ऑल्सो ड्रिंक फ्रॉम द कैक्टस। स्पैरो कैन ब्रिंग वाटर टू यू। स्पैरो आपके लिए पानी ला सकती है अगर आप कैक्टस से हेल्प मांगो तो। द रोज अपोलोजाइज टू द कैक्टस। रोज कैक्टस से माफ़ी मांगता है एंड हम्बली आस्क फॉर हेल्प, और बहुत पोलाइटली हेल्प के लिए बोलता है। द कैक्टस हैप्पीली एग्रीड एंड द बर्ड्स फिल देयर बीक विथ वाटर टू पोर इट एट द रोज प्लांट रूट। कैक्टस एग्री हो जाता है और बर्ड जो गौरैया है वो अपनी बीक में पानी भर के रोज के रूट में पोर कर देती है, मतलब डाल देती है। लेसन इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है? नेवर क्रिटिसाइज अदर। कभी किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए, किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। एवरीबडी इज़ यूनिक इन देयर ओन वे। हर कोई अलग है अपने अपने तरीक़ों से। हर कोई अपने अपने कामों में सर्वश्रेष्ठ है। थैंक यू।